191 यात्रियों के साथ दुबई से केरल आ रहा एयर इंडिया एक्सप्रेस का विमान कोझिकोड एयरपोर्ट पर लैंडिंग के समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हादसे में विमान के पायलट की मौत हुई है। विमान रनवे पर फिसलने के बाद 2 टुकड़ों में बंट गया, जिससे चारों ओर मलबे का ढेर हो गया। घटना में 40 से अधिक यात्री घायल हुए हैं।